तो अभी इसका जी जैसे ये और मिक्सचर है, ये बुश खा रहा है अभी। ये आपके सामने जैसे ये पड़े हुए हैं बुश, तो बुश खा रहा है आर मिक्सचर। ये देखो वन साइड खा रहा है, ठीक है। ये देखो ये आ गई हमारी इलेक्ट्रिकल मशीन, ये देखिए। तो वीडियो अच्छी लगती है लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो वीडियो को।